मॉर्निंग। ये क्या? कल रात को तुम यहाँ सोए थे? क्यों? क्योंकि यहाँ कोई मेरे कान में बाजा नहीं बजा रहा था। क्या मतलब? कुछ याद आया? क्या कह रहे हो सुमित, समझ नहीं आ रहा है। तुम तो कराटे चैंपियन हो। कल रात को ऐसे फटफटी चलाई कि मेरी नींद तो फुर हो गई। What nonsense? मैं कराटे नहीं मारती। तुम तो घोड़ों का पूरा अस्तबल बेच के मस्त सो रही थी, तुम्हें क्या पता? प्लीज, आज तक तो कोई कंप्लेन नहीं की। ऐसे ही कोई अचानक कराटे मारना शुरू कर सकता है क्या? कुछ भी। आओ! तुमने चोटी क्यों काटी? मैंने नहीं काटी। साफ झूठ। आज तक तो कंप्लेंट नहीं की। ऐसी कोई अचानक चूटी मारना शुरू कर सकता है क्या? अच्छे खासे मूड में थे, सुबह सुबह ऑफ कर दिया। बच्चों के पीछे भागो, घर की देखभाल करो, लंच की तैयारी करो। ये सब काफी नहीं कि अब मेरे सोने से भी प्रॉब्लम है। खुद की नींद नहीं पूरी हुई, ये भी मेरी गलती। यू नो व्हाट, आज तुम अपना ब्रेकफास्ट खुद ही बना लो। ठीक है, बना लूंगा। इतना बिगड़ क्यों रही हो माया? लंच और डिनर भी तुम ही बनाना हर रोज। अच्छा सुनो, मैंने झूठ कहा था। कल रात को मुझे नींद नहीं आने की वजह इतनी घिनौनी है कि मैं शर्मिंदा हो गया माया। सब सोनू की गलती है। रजनीश भैया कराटे मार रहे थे। नहीं, बचपन में वो मुझे डराया करता था कि पीपल का भूत आता है आधी रात, आवाज करता है और बच्चों को उठा ले जाता है। आज भी मैं आवाज जब सुनता हूं तो मेरी बॉडी कांप जाती है। माया, मैं कल रात बहुत डर गया। इट्स ओके सुमित। अपनी कमजोरी को छुपाने के लिए मैंने वो खर्राटे वाली बात कही। इट्स ओके सुमित, पीपल का भूत नहीं आएगा। अब से सोते वक्त मैं ध्यान रखूंगी कि मैं गहरी सांस ना लूं। और बेबी। थैंक यू माया। अच्छा सुनो, नाश्ते में वो मूली के पराठे के साथ जीरा लस्सी बना दो ना। चिंता मत करो सुमित, पीपल का भूत तुम्हें परेशान नहीं करेगा। गुड मॉर्निंग। कॉफी? सारी मैंने पी ली। आई एम सो टायर्ड। ओके। कहाँ जा रहे हो? नीचे कॉफी लाने। मम्मी जी सोचेगी कितनी बुरी वाइफ है, अपने पति के लिए कॉफी भी नहीं बना सकती। चिंता मत करो, मम्मी जी पहले से यही सोचती है। और अगर कॉफी पीने के लिए आया ना तो हमारे यहाँ खत्म हो गई है, सारी ये पी गई। हाय भैया। माया, ये तुम्हारी किताब लौटाने के लिए आया था। माया, तुम ठीक हो? नहीं भैया, मैं ठीक नहीं हूँ। पूरी रात सो नहीं सकी इस डर से कि सुमित जाग जाएगा। और ये सब आपकी गलती है, आपकी और आपके उस पीपल के भूत की। माया, तुमने पीपल के भूत को सुना है? नहीं भैया, लेकिन सुमित सुनता है हर रात, क्योंकि सोते वक्त मेरी सांस घर फिस करके निकलती है और उसे याद आ जाता है कि बचपन में आप यही आवाज निकाल के उसे डराया करते थे। मैं डराया करता था? हाँ भैया, आपके कर्मों का फल मुझे भुगतना पड़ रहा है। मोनू, मक्कार, धोखेबाज। माया, सच सुनना चाहती हो?
तो इस कहानी का मोगैम्बो मैं नहीं, वो है। वो मुझे डराया करता था। क्या? हाँ, और सब जानते हैं कि पीपल का भूत करके नहीं करके हंसता है। और बचपन में ना वो यही आवाज निकाल के मुझे डराया करता था। 15 साल की उम्र तक मैं की आवाज सुन के ना बिस्तर गीला कर दिया करता था। सॉरी भैया, मुझे पता नहीं था। ये लो कॉफी और साथ में मम्मी जी की गर्मा गर्म कचौड़ियाँ। झूठे। माए सच में गर्मा गर्म है, चाहो तो छू के देख लो। पीपल के भूत से तुम नहीं भैया डरते थे। तुमने मनधड़क कहानी बनाई सुमित। तुम कितने बड़े फ्रॉड हो। माया मैंने जानबूझ के झूठ हाँ, नहीं। हाँ। और की आवाज भी तो तू अनजाने में निकालता था ना, है? माया, इस आदमी की ना एक भी बात पे यकीन मत करना तुम। तू रिलैक्स करेगा? और वैसे भी तू हस्बैंड वाइफ के झगड़े में क्यों बीच में पड़ रहा है? तुमने झूठ बोला क्यों सुमित? क्योंकि तुम ये मानने को तैयार नहीं थी कि तुम खराटे मारती हो। माया जैसी सुशील लड़की और खराटे, छी, शर्म आनी चाहिए तुझे उसके चरित्र पर कीचड़ उछालते हुए। तू जा यार, तेरे ड्यूटी का टाइम हो गया। तू जा यार। हाँ, देख क्या रहा है? जा जा। छी, मुझे यकीन नहीं हो रहा सुमित, इतना बड़ा फ्रॉड तुम्हारी वजह से पूरी रात जागी हुई रही। आई एम सॉरी। नहीं, अब से तुम जागो या सो, आई डोंट केयर। ओके ओके ओके, आई एम सॉरी। गुस्सा थूको और गर्मा गर्म कचौड़ी खाओ। थैंक यू। बहुत टेस्टी है। पापा जी, एक समोसा ले लूं? मोनू बेटा, बचपन से आज तक तूने जो मांगा है ना, मैंने सब दिया है, लेकिन समोसे ना दिए ना दूंगा। आई होप यू अंडरस्टैंड। हैं? माया ने तो मेरा दाना पानी बंद कर दिया है। पता नहीं आज रात में डिनर मिलेगा या नहीं। ओहो, सॉरी सॉरी सॉरी। चलो एक समोसा ले ले, पर ये पहली और आखिरी बार दे रहा हूं। ये मत समझियो कि जसबीर वालिया का दिल पसीज गया है। अब ऐसा क्या कर दिया तूने आज जो प्रिंसिपल ने मुर्गा बना दिया फिर से? इस बार सच में मैंने कुछ भी नहीं किया। रात भर वो खराटे मारती है और मैं जागता हूँ, और पनिशमेंट भी मुझे मिल रही है। वारी औरत, कौन उसका चेहरा देखकर कह सकता है कि माया ये कांड भी कर सकती है? यही तो प्रॉब्लम है, वो भी नहीं मानती। तू है ना 5 इंच से 5 फीट का हो गया, लेकिन जनानियों के बारे में ना कुछ नहीं सीखा। अबे ये औरतें अपनी गलती मानने की गलती कभी कर ही नहीं सकती। जो इनसे मनवाएगा ना खुद ही मारा जाएगा। अच्छा पापा जी, तो आप ही बताइए नुस्खा। देख मनु, आई एम द टेलिंग यू, तेरी मां को भी ना सेम टू सेम डिट्टो खर्राटे लेने की बीमारी थी। मम्मी जी को? अबे एक रात को तो इतनी जोर से खर्राटे मारे कि पड़ोसियों ने पुलिस को बुला लिया और कहा कि मोहल्ले में है ना भालू घुसाया। फिर क्या? मैंने उससे कहा तो भड़क गई। क्या जी, मैं कराटे? नामुमकिन। Bum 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 bada bidi bidi bum baby bum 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 bayo. Bum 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 bada bum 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 bum. Bum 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 bada bidi bidi bum baby bum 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 bayo.